शशि किचन। आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो है पतीसा बर्फी। इसके लिए हमें चाहिए 125 ग्राम मैदा, 200 ग्राम बेसन, 1 कटोरी देसी घी, 250 ग्राम चीनी, 2 मोटी इलायची, थोड़े से बादाम, पिस्ता और थोड़े खरबूजे के बीज। आइए शुरू करते हैं। कढ़ाई में घी डालेंगे। अब मैं इसमें मैदा ऐड करूंगी और साथ ही बेसन। बेसन को हम अच्छी तरह भूनते रहेंगे। जब तक हमारा बेसन भुन रहा है तब तक हम इधर चाशनी तैयार करेंगे। हम इसमें 1 गिलास पानी डालेंगे, 1 कप पानी डालेंगे, सॉरी। अब मैं इसमें चीनी ऐड करूँगी। हमारा भून चुका है। अब मैं इसमें थोड़े से खरबूजे के बीज डालूंगी और जो मैंने इलायची ली थी उसको मैंने पीस लिया है, इलायची पाउडर, ये ऐड कर दूंगी। गैस को ऑफ कर दूंगी और चाशनी में मैं आधा नींबू ऐड करूंगी। देखिए हमारी चाशनी तैयार हुई है कि नहीं। मैंने एक प्लेट में थोड़ा पानी डाल लिया। अभी 2-3 मिनट लगेंगे, अभी पूरी तरह तैयार नहीं हुई। ये देखिए चाशनी हमारी तैयार है। अब चाशनी की गोली बन रही है इस तरह से। पैन में मैंने ये घी लगा दिया, अच्छे से ग्रीस कर दिया इसे मैंने। अब मैं इसमें चाशनी ऐड करूँ। बेसन मैंने चाशनी में ऐड कर दी है। गैस हमारी ऑफ है। इस तरह से मिक्स करेंगे। मैंने अच्छे से घी लगा लिया। अब मैं इसमें ये डाल, अच्छे से मैंने इसको सेट कर लिया। अब मैं इसके ऊपर ड्राई फ्रूट ऐड करूंगी। बादाम, थोड़ा पिस्ता। मैं इसको 1 घंटे के लिए फ्रिज में रख दूंगी। ये हमारी अच्छे से जम चुकी है। मैंने आधा घंटा रखी है फ्रिज के अंदर। अब मैं इसे कट करूंगी। चलिए, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, बाय बाय।